हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स और दोस्तों, आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और एक विशेष इच्छा कि इस नए वर्ष में हम सभी एक स्वस्थ जीवन की ओर बढ़ें। ये साल का वो समय है जब हम में से ज़्यादातर लोग बहुत सावधानी बरतने के बाद भी सर्दी, खांसी या कोल्ड कॉफ के शिकार हो ही जाते हैं। जैसे कि मैं हमेशा बहुत केयरफुल रहती हूँ कि मैं किसी भी ड्रिंक में आइस ना यूज़ करूँ, लेकिन कभी कभी लापरवाही हो ही जाती है और उसका नतीजा हफ्ते भर से गला दर्द, बहती नाक, हल्की खांसी, सर दर्द, ढेर सारी पेन किलर्स, एंटीहिस्टामिन और साथ में एंटीबायोटिक्स भी। लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो बिस्तर और कंबल लेकर चुपचाप पड़े रहे? कम से कम मैं तो नहीं। बट गेस व्हाट, कभी कभी तकदीर चमक ही जाती है और मेरे साथ भी वही हुआ। रोते धोते लटकते फटकते एक दोस्त के घर पार्टी में जाना ही पड़ा और उन्होंने मेरी हालत देखकर मुझे एक तरह की हर्बल ड्रिंक ऑफर की। इधर मेरे अंदर मुश्किल से 5 या 7 घूंट गए होंगे और मेरे तो मानो जैसे सारे सेंसेस ही खुल गए। ना सिर्फ गले के दर्द में आराम मिला, मेरी रनी नोज़ भी बंद हो गई, सर दर्द कम हो गया और पिछले 2 दिनों से मैं कोई दवाई भी नहीं ले रही हूँ, बल्कि सिर्फ वो हर्बल ड्रिंक ही यूज़ कर रही हूँ। कमाल की बात ये है कि ये ड्रिंक साउथ इंडिया में बहुत ही पॉपुलर है और सभी घरों में इसे बनाया जाता है कॉमन कोल्ड, कॉफ या चेस्ट इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए। लेकिन हम नॉर्थ इंडिया वालों को इसका कोई आइडिया ही नहीं है। बहुत नाइंसाफ़ी है भाई। पर और नहीं, अब और नहीं, इस ड्रिंक का नाम है चुक्कू कप्पी। थोड़ा फनी सा नाम है, लेकिन चुक्कू मतलब ड्राई जिंजर, सूखा अदरक। नाम से कंफ्यूज मत हो जाइएगा, कप्पी, क्योंकि इसमें कॉफ़ी का तो नामो निशान भी नहीं है। वैसे तो इसको घर पे बनाना भी काफ़ी आसान है। सूखे अदरक को पानी में मोटे पिसे धनिए के बीज, तुलसी के सूखे पत्ते और पाम जैगरी या नॉर्मल गुड़ के साथ उबाल कर छान कर गरम गरम पीना है। पर यार, सुपरमार्केट में इतने सारे रेडीमेड चुक्कू कप्पी के ब्रांड्स हैं कि आप झटपट पैकेट खोलिए, 2 टीस्पून पाउडर गर्म पानी में डालिए और आपकी चुक्कू कप्पी तैयार है। भाई, ये मेहनत तो मैं बिरयानी के लिए बचाऊंगी ना। मैंने तो आची ब्रांड की चुक्कू कप्पी इस्तेमाल की है, लेकिन बाज़ार में और भी ब्रांड्स हैं। निरापारा, निल्लारा, ईस्टर्न, डबल हॉर्स या फिर ब्राह्मण्स। अरे हाँ, एक बात और, इसका स्वाद थोड़ा तीखा और थोड़ा मीठा है, स्लाइटली गले में चुभेगा, लेकिन इट्स टोटली वर्थ इट। अगर आपको आपकी पड़ोस की दुकान में ये अवेलेबल ना हो तो मैंने देखा है कि अमेज़ॉन और इंडिया मार्ट पे आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो अब साउथ इंडिया का ये सालों पुराना राज नहीं रहा। अब हम भी चुक्कू कप्पी के पूरे फ़ायदे उठाएंगे। मुझे पूरा भरोसा है कि अगर दिल्ली की एक आंटी को भी ये राज पता चल गया तो रातों रात ये बात आग की तरह फैल जाएगी। आखिर अकेली मैं किस किस को ये बात बताऊंगी? तो गौर से देखिए व्यूअर्स, ये है वो चुक्कू कप्पी। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो इसी इन्फॉर्मेशन के साथ बाय बाय, सी यू सून।